की गलियों से एक आवाज आया है, उठो नौजवानों फिर से इनकलाब आया है। यह इनकलाब जो निकला है आज हक के सीनों। झारखंड वासियों, सांसद ऐसा मत चुनिए जो 5 साल में एक बार दारू, पैसा और मुर्गा का हाड़ दे। सांसद ऐसा चुनिए जो पारसनाथ के पहाड़ से जाकर दिल्ली में दहाड़ दे।